Now I will go to the aggregate chapter. Okay, next topic is aggregates. In here you may cover the fine aggregate and coarse aggregate both. Now aggregates are around the 70 to 80% of the volume of the concrete is occupied by the aggregates. Suppose if you take a concrete cube, around 80% of the material is filled with the aggregate, either by coarse aggregate and fine aggregate only. So we have to go for the majority of the skeleton will be formed by the help of the aggregates only. The basic properties of the aggregates we have to study in this. That means now what are the properties we have to study? The classification of the aggregate we will see. The aggregates are classified based on the origin and unit weight and geological classification based on the size. Coarse aggregates are generally termed as 4.575 above, it is termed as the coarse aggregate, and below that we can say that 4.75 mm. Okay, then those are comes under the fine aggregate. But in the field, generally we will use the 10 mm sieve. That means even though we can say that the sand or fine aggregate is 4.75 below, but if small pebbles, that means a few grams of the aggregates are more or less greater than the 4.75. That's why in the field we will use the 10 mm sieve for the fine aggregate. And in the similar way, the coarse aggregate generally 4.75 mm only, we can say that this is coarse aggregate. But it is not true always, because 2.36 mm size coarse aggregate is also, some few pebbles will be present in the total entire heap of the material. So generally we will consider, that means below the 4.75 also we can use the 1 or 2 sieves. That means 1.18 mm sieve and the 2.36 also we can use, because while you are doing the gradation curve, at that time you will put the all the size of the aggregate. That means 31.5 mm, 25 mm, 20 mm, 16 mm, the 13.5 mm, 10 mm, 6.3 mm, and 4.75 mm, next 2.36 mm, and 1.18 mm, and niche sieve. Next, similarly fine aggregate ke liye 10 mm, below that 4.75, below that 2.36, below that 1.18, fir below that 600 microns, 300 microns, 150 microns, 75 microns, and PAM. These are the gradation curve sieves we are using. And size reduction, that means natural weathering, river shingles and boulders, etc., cross rocks, etc., the side reaction process will take care. Next, the surface structure, the smooth and granular surface structures generally we will study here. Next, particle shape. Some coarse aggregates or fine aggregates are rounded shape and some are the angular shape. Suppose if you go to the quarry, etc., at that time you will get the angular aggregate. Suppose if you go to the natural river beds, etc., there you will find out the river, that means rounded aggregates. Now, the various properties of the concrete influenced by the aggregate properties are, mainly the concrete properties are influenced by the cement properties, the aggregate properties, and the superplasticizer properties, and the mixing water. These are the ingredients. Ingredient properties obviously will affect the final product of the, that means the resultant concrete. But however, majority portion is the aggregate. So what properties will affect what the actually we will see one by one. Strength. The mechanical properties of the aggregate will affect the strength of the concrete. That means I may ask you one question in the test one examination coming on Monday. Matlab Monday I would like to plan for the T1. So this is the last class today. I want to finish the today aggregates and chemical admixtures and water also. These up to these ingredients portion I have to finish. So I am going at a little bit fast rate. So you have to follow thoroughly. Okay. Now, what are the, I may ask you one descriptive question. And the, what are the properties of concrete influenced by the aggregate property? Suppose the aggregate property is mechanical property. Because of that mechanical property of the aggregate, the strength of the concrete will be influenced. So what is the property of the aggregate will affect the resultant concrete? Then the surface structure of the aggregate will influence the strength of the concrete. This black color side heading is concrete strength. This right side unbold material one is mechanical property surface. These two are comes under the aggregate properties. And workability, the workability is the concrete property, but not aggregate property. But what are the aggregate property? That means workability of concrete will be influenced by shape of the aggregate. Suppose if you have the rounded aggregate, then your workability will be more. Suppose if your angular aggregate, the workability will be less, like that. Next to flakiness. Flakiness means very thin particle. Elongated particle means just like lengthy.
Now you can I give you one example. Flakiness matlab, suppose if you see the aloo, potato chips, etc., those materials are comes under the flaky part, is very thin, just like your potato chips is there, uncle chips, potato chips, like that flaky material, very thin material. And elongated material matlab, suppose just like your kurkure chips, that means kurkula chips means just like your fingers. That means the aggregate is lengthy one, that is very dangerous property. And MSA, that means mean size of the aggregate and the gradation. These properties will influence the workability of the concrete. Durability mein, that means kya kya aggregate properties hai, durability ko influence karti hai. That means hardness of the aggregate, soundness of the aggregate, certain siliceous materials and pore structure will influence the durability. And deformation characteristics of the concrete will be influenced by modulus of elasticity of aggregate and Poisson's ratio, mu value. That means mu value matlab lateral, that means lateral strain by and the longitudinal strain. Strain matlab that is the that means no unit, that means only delta L by L, that means change in length by original length. Okay, suppose if you lateral direction strain, you will take it on the numerator, and the longitudinal direction strain you will take in the denominator. The ratio between those two are comes under the Poisson's ratio. Thermal properties, coefficient thermal expansion and heat of land, thermal conductivity above. Economy means all the aggregate property will influence the economy of the concrete. Next, particle shape and structure. Actually, IS 383 code is meant for the coarse aggregate and fine aggregate, that means specifications. But the testing part, etc., you can go for the IS 2386 for aggregates. Okay, now rounded particles. That means rounded particles fully water-worn, completely shaped by the attrition action. Irregular particles and sub-rounded particles, angular particles, flakiness particles, and their shape and structure will be given in this slide. Next, well-rounded aggregates requires the less water. That means because of the rounded aggregate, generally requires less amount of the water, so the workability will be more. Next, the flakiness index and elongation index means if the mean size 0.6 times more than that, that means the thickness or the mean dimension is less than the 0.6 times mean size of that particular slot. That means suppose if you are considering the for example 10 mm passing and 6.3 retained, suppose what is the mean size? That means 10 plus 6.3 divided by 2, that is the mean size. That mean size multiplied by 0.6, suppose you are getting the 9 mm for example, that 9 mm say come size hai, then it is said to be a flaky material, very thin material. Matlab aggregate dikhti hai jaisa aapka uncle chips, potato chips rehte hai na, aap 20 rupees se khareed karke khata hai na, bachcho khata hai, similarly aisa rehte hai. So that material is very dangerous. Suppose aapne concrete mein use kiya hai, concrete ka strength hai, kam ho jayega. So those flaky materials are very dangerous hai. Aapko main bol leta hu, write a short notes on the flakiness index, write a short notes on the elongation index. Define karo, the flakiness index is defined as the mean dimension into 0.5 to 0.6 times uska jo aggregate size hai, matlab mean size 0.6 times of the mean size se less than hona chahiye, then that is said to be a flakiness material. And elongated matlab elongated hai, just like matlab hai, matlab kurkure chips jaisa, matlab very lengthy, just like our fingers jaisa, ungli jaisa rehti hai. Suppose agar aapka aggregate hai, lengthy aggregate hai, when the wheel load aa gaya, truck load aa gaya, road ke upar use kiya, concrete mein use kiya, matlab do tukda mein toot jayega. So that is very dangerous material. So the mean length, that means the average length, that means आपने जो गिट्टी है पासिंग करोगे ना, दैट मीन्स जो साइज से पासिंग करोगे एक साइज से रिटेन करोगे, दैट मीन्स फॉर एग्जाम्पल मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ, 13.5 mm पासिंग एंड 10 mm रिटेन मटेरियल ले लिया फॉर एग्जाम्पल, है ना, 12.5 mm सीव पासिंग एंड 10 mm मटेरियल, एवरेज साइज क्या होगा, 12.5 प्लस 10, एवरेज डिवाइड बाई 2 कर दो, एवरेज वैल्यू दैट मल्टीप्लाइड बाय 1.6 करो, कितने आएगा, दैट मीन्स फॉर एग्जाम्पल 18 mm आ गया. That means, for example, 18 mm. अगर आपका aggregate है, वो 18 mm से ज़्यादा size का है, then it is said to be a elongated particle. If your particle is more than 15% material है, elongated particle है, concrete में reject करना पड़ेगा. As engineer है, आप reject करना पड़ेगा. Next, surface characteristic. That means glassy and black flint and smooth, granular and crystalline, honeycombed and porous. That means ye scori, pumice, etc., ye aggregates hai, if you observe that just like a honeycombed structure right there. So that generally we don't use them as a concrete aggregates. Next, tests of the
aggregate test. That means crushing values test and crushing strength test, 10% fine values test, aggregate impact test, loss angles abrasion and attrition dual test. Generally, हमें abrasion है, loss angles abrasion से test करती है. 33 RPM में हमने 5 kg या 10 kg depending upon the grade of the aggregate है, डाल देता है. फिर इसके बाद 11 balls, 10 balls depending upon the मतलब grade of the aggregate है, charge डाल के. That means 1.7 CU से मतलब fine जितना भी fine powder है after 500 revolution के बाद है मतलब वो निकालोगे. So आपका जो abrasion value है 40% 35% से ज्यादा नहीं आना चाहिए wearing courses के लिए. समझ में आ गया ना. इंपैक्ट वैल्यू मतलब क्या है, 15 ब्लोस दोगे दैट मींस 380 mm से फॉल डाउन करके, दैट मींस ये हैमर वेट ऑफ द 15 kg मतलब 15 ब्लोस दोगे एट दैट टाइम मतलब कितने मटेरियल है, मतलब 2.36 साइज से फाइनेस्ट मटेरियल है बन गया है वो आप मतलब रिपोर्ट करोगे. दैट मींस 12.5 mm पासिंग एंड 10 mm एग्रीगेट है ले लोगे, मतलब वो मोल्ड में भर दोगे. फिर इसके बाद 15 ब्लोस अप्लाई करोगे, फिर 2.36 से फाइन डस्ट है मतलब सीविंग करोगे. सो कितने परसेंटेज है रिपोर्ट करोगे. नेक्स्ट क्रशिंग वैल्यू टेस्ट क्या करोगे, आपने 40 टन लोड है अप्लाई करोगे एट द रेट ऑफ 4 टन पर मिनट, उस रेट में अप्लाई करोगे मतलब वो जो मटेरियल है मतलब 12.5 पासिंग एंड 10 mm रिटेन मटेरियल लेके मतलब 40 टन अप्लाई करोगे, फिर 2.36 mm फाइन मटेरियल से सीविंग करके कितने परसेंटेज है फाइनेस्ट मटेरियल है पास हो गया आप है निकाल दोगे. सो दिस टेस्ट है आप हाईवे इंजीनियरिंग टेक्स्ट बुक में और MSCT टेक्स्ट बुक में टेस्टिंग प्रोसीजर ऑफ एग्रीगेट है आपको मिल ही जाएगा. नेक्स्ट crushing strength of the natural aggregates are higher than that of concrete. However, the stress concentration at the interface make the stress much higher. And the surface objectives of the wearing roads, abrasions and the dam spillways, factory force and the limiting values are 30% in case of the crushing value test, 10% 10 tons in the 10% fine value and 25 to 30% of the impact value hona chahiye, not more than 30% loss angles abrasion test hona chahiye. Matlab maan lijiye if your concrete is using for the roads, रोड का जो टॉप सरफेस के लिए यूज कर रहा है वेयरिंग कोर्सेस में, अदरवाइज जो डैम का जो स्पिल गेट है दैट मींस नागार्जुन सागर सरदार सरोवर प्रोजेक्ट श्रीशैलम प्रोजेक्ट का अगर डैम का गेट स्पिलवे छोड़ दिया तुरंत है पानी है एट ट्रेमेंडस करंट से मतलब पास होती है एट दैट टाइम मतलब आपका कॉन्क्रीट का जो टॉप सर्फेस है रगड़ जाएगा दैट मीन्स रबिंग हो जाएगा. सो दैट फैक्ट्री का फ्लोरिंग देखो मशीनरी एक्सेट्रा यू कैन ड्रैग द मटेरियल. रेलवे प्लेटफॉर्म देखो रेलवे प्लेटफॉर्म में आपका जो मटेरियल है मतलब ये जो रेलवे कूली एक्सेट्रा पोर्टर्स एक्सेट्रा दे विल ड्रैग दी हेवी लोडेड मटेरियल्स मतलब कुछ कार्टून्स वगैरह मतलब मशीनरी वगैरह ड्रैग करता है एट दैट टाइम. अगर आपका जो टॉप सरफेस एग्रीगेट है इफ यू डोंट हैव द पर्टिकुलर लिमिटेड वैल्यूज ऑफ द क्रशिंग वैल्यू एंड एब्रेशन वैल्यू इंपैक्ट देन व्हाट हैपेंस द टॉप मटेरियल विल बी रब्ड. सो दिस इज नॉट करेक्ट. सो पोरोसिटी एंड अब्सॉर्प्शन that means aggregate kaise hona chahiye, it should be less porous, that means water absorption as much as possible the low content hona chahiye the aggregate. The water absorption of the aggregate generally range from the 0.1% se leke 9% ka beech mein rehti hai. That means if you take the very worst case poromyces etc, that means honeycomb aggregate le lijiye, in that case 8% 9% just like a bricks, but that material should not be used. Normally एग्रीगेट का जो कोर्स एग्रीगेट का जो वाटर अब्सॉर्प्शन है मैक्सिमम 0.5% रहती है मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं भाई. दैट मीन 0.5 से अगर एग्रीगेट का पानी है ज्यादा पे रहा है मतलब है दैट इज अ वर्स्ट एग्रीगेट. ग्रेनाइट एग्रीगेट है नॉर्मली 0.3% से लेके 0.4 0.5 मैक्सिमम, दैट इज मे बी मैक्सिमम कह रहा हूं. अगर 1% से ज्यादा पानी पे रहा है यू नेवर यूज दैट एग्रीगेट इन द कॉन्क्रीट एक्सेप्ट सम स्पेशल केस परमिटेड बाय द इंजीनियर. सपोज आपने रिसाइकल एग्रीगेट यूज कर रहा है, रिसाइकल एग्रीगेट केस में क्या है ओल्ड एडरेंट मोटर रहेगा उसका जो बाउंड्री में एट दैट टाइम इट विल टेक द 4% कंक्रीट, दैट इज द रिसर्च पॉइंट ऑफ व्यू. बट नॉर्मल कोर्स एग्रीगेट है, वर्जिन कोर्स एग्रीगेट है, नेचुरल कोर्स एग्रीगेट है 0.5% से ज्यादा नहीं रहेगा. नेक्स्ट मॉइस्चर कंटेंट एंड बल्किंग ऑफ सैंड. सपोज मान लीजिए मैं है मतलब ये मैं सैंड है मतलब मैंने गिरा दिया, टुमारो मॉर्निंग है मैं छत डालना चाहता हूँ मेरे घर के लिए, रात रात में बरसात हो गया, नाइट टाइम में बरसात हो गया, एट दैट टाइम व्हाट हैपेंस द बल्किंग ऑफ सैंड विल हैपेंस. दैट मींस व्हाट हैपेंस द सरफेस ऑफ द सैंड ग्रेन विल बी ऑक्युपाइड बाय द जस्ट ये बबल ऑफ द वाटर. दैट मींस एक एक जो सैंड ग्रेन के ऊपर है एक बबल फॉर्म होती है, दैट मींस वाटर का बबल, दैट मींस जस्ट लाइक ए ग्लोब जैसा. सो दैट मतलब जो वॉल्यूम है इनिशियली मान लीजिए एक तसला तगारी बोलता है ना हिंदी में, आप एक बॉक्स मतलब एक क्रेट है मान लीजिए सैंड ले लिया, अगर उसमें पानी मिला दिया अप टू सम एक्सटेंट तक है ये वॉल्यूम है बढ़ता जाएगा.
इफ यू आर स्टिल मोर एंड मोर वाटर इंक्रीज कर दिया तब एकदम वो बबुल फट जाएगा एंड वापस है ओरिजिनल मतलब वॉल्यूम में आ जाएगा. दैट मीन्स ये मॉइस्चर कंटेंट बढ़ता गया तो वॉल्यूम ऑफ द सैंड बढ़ता जाएगा. इसको बल्किंग ऑफ सैंड बोलते हैं. बल्किंग मतलब है बल्जिंग, मतलब जनरली बल्किंग इज मैक्सिमम एट ए कंटेंट ऑफ 5-8%. दिस यू हैव टू अंडरलाइन. नॉर्मल रेंजेस में, नॉर्मल रेंज में 5% से लेके 8% का बीच में ये वॉल्यूम है बहुत ज्यादा बढ़ेगा. व्हेन द वॉल्यूम इंक्रीजेस टू 20-30% एट दैट टाइम द बल्किंग फिर से कम हो जाएगी. क्यों? आपका जो भी वाटर बबल फॉर्म हो गया आउटर लेयर में वो टूट जाएगा. वो जैसा टूट गया ओरिजिनल ऑक्यूपेंसी में सैंड आ जाएगा. ये क्यों करना है? असल ये बल्किंग ऑफ सैंड है क्यों स्टडी करना? मान लीजिए आप क्या यूज करना है, एसएसडी कंडीशन में एग्रीगेट डालना कंक्रीट में, बट नाइट टाइम है बरसात गिर गया, क्योंकि सैंड है मतलब छुपा के सीमेंट बोरी जैसा अंदर नहीं रखोगे ना, बाहर रख दोगे ना, मतलब रात रात में बरसात हो गया. बरसात होने के बाद क्या हो गया, ये सैंड है फूल गया मतलब वाइड मतलब बल्जिंग हो गया. एक ट्रैक्टर का मटेरियल है डेढ़ ट्रैक्टर बन गया क्योंकि मतलब बल्जिंग हो गया. सो आपका जो मिस्त्री डालेगा मतलब दो तीन तगारी डालेगा, लेकिन वो दो तगारी नहीं है, उसमें मटेरियल है ओनली डेढ़ तगारी. एक्चुअली अगर ड्राई मटेरियल है ओनली वन एंड हाफ कार्टून ओनली, बट देखने के लिए तो दो कार्टून डाल रहा है. अब ये काम करना, बल्किंग है कितने परसेंटेज हुआ है उतना परसेंटेज है ज्यादा डालना पड़ेगा. इफ यू आर एडिंग दी मतलब वेट सैंड बट करस्पॉन्डिंग वाटर जो कॉन्क्रीट में जो भी मिक्सिंग वाटर 186 लीटर है ना, मतलब वो कम करना पड़ेगा भाई, क्योंकि मतलब वाटर सैंड कंटेंट ज्यादा डालोगे. एट द सेम टाइम जितना परसेंटेज ऑफ वाटर है ये सैंड में ऑलरेडी है उतना मतलब आप है ओवन में टेस्ट करके उतना पानी है आपका टोटल मिक्सिंग वाटर में कम करना पड़ेगा. दिस इज द टेक्निक. नेक्स्ट डिलीटेरियस कंस्टेंट्स. डिलीटेरियस कंस्टेंट्स है मतलब कितने परसेंटेज से ज्यादा होना चाहिए. ये मिट्टी है, गाजर घास है, अनवांटेड मटेरियल है, ये 2% से ज्यादा मतलब नहीं होना चाहिए. नेक्स्ट ये लिमिट दे रखा है, देखो कोल एंड लिग्नाइट है, दैट मीन्स अनक्रशड में फाइन एग्रीगेट में कितने होना चाहिए एज पर दी IS 383. बिकॉज ओनली जस्ट हैव ए लुक, बट नोबडी विल आस्क यू दैट यू मेमोराइज दिस एंटायर टेबल. Suppose you have to know that the limit of the deleterious materials will be available as per the IS 383. That much is enough. Next, other impurities matlab hai salt contaminants and soundness. ASR, what is meant by ASR? Alkali silica reaction, very very important. Alkalis matlab hai jo K2O NF2O, matlab jo yesterday previous classes Akshay is asked me, सर व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस अल्कालीस. अल्कालीस ऐड करना चाहिए. अल्कालीस ऐड नहीं किया तो सीमेंट का ग्रेन है, दैट मींस क्लिंकर है बनेगा नहीं. बट ये अल्कालीस है वेरी खतरा मटेरियल है. ये अल्कालीस क्या करेगा, मतलब अल्कालीस विल रिएक्ट विद द एग्रीगेट्स. एग्रीगेट्स है, सारे एग्रीगेट्स नहीं है, कुछ पर्टिकुलर स्टेट्स एस्पेशली न्यूजीलैंड कैनेडा एंड कोल्ड कंट्रीज है ना ऑस्ट्रेलिया, वो जो पहाड़ी से जो भी एग्रीगेट आएगा उसके ऊपर ये एग्रीगेट से रिएक्ट कर देती है. रिएक्ट करके मतलब एग्रीगेट को खा लेता है. दैट मीन्स दे विल ईट द एग्रीगेट सो दैट द कॉन्क्रीट है कैविटीज बन जाते. दैट मीन्स आपको देखने के लिए कॉन्क्रीट है बाहर से ब्यूटिफुल्ली दिखेगा, बट अंदर साइड से मतलब अंदर मतलब आपका दांत देखो मतलब टीथ देखो, मतलब बच्चा है डेली चॉकलेट खाता है मतलब ब्रशिंग वगैरह सही से नहीं करता क्योंकि उसका दांतों में बीच में एक कैविटीज आती है, समझ में आएगा ना, मतलब होल्स बन जाते हैं. सिमिलर वे ये एग्रीगेट दैट मींस ये कंक्रीट के ऊपर है, ये सिलिका सा है, दैट मींस सिलिका K2O Na2O, दैट मींस जो सीमेंट में जो सिलिका है मतलब ये अटैक करेगा. अटैक करके मतलब बड़ा बड़ा होल्स फॉर्मेशन हो जाएगा. मान लीजिए ये मलिक सर कहता है जो आपका जो टेहरी डैम है, मतलब वो टेहरी डैम है बाहर दिखने के लिए मतलब डैम है ब्यूटीफुली दिखता है, लेकिन है अंदर जाके मतलब ये डाइवर्स है, दैट मीन्स ये ड्राइवर्स है अंदर जाके देखा है बड़ा बड़ा मतलब होल्स, दैट मीन्स अराउंड है मतलब 50-60 क्यूबिक मीटर वॉल्यूम ऑफ द होल्स है डैम का बॉटम में मतलब फॉर्मेशन हो गया. क्या हो गया, जो भी पत्थर यूज किया है एग्रीगेट्स उस डैम बनाने के समय में है ना, वो पत्थर है रिएक्टिव टाइप सिलिका एग्रीगेट्स है. दैट मीन्स जनरली ASR प्रॉब्लम है इंडिया में नहीं है. दैट मीन्स ना मोस्ट प्रॉबली जो भी रावगढ़ पहाड़ से, ब्यावरा पहाड़ से, भोपाल से, इंदौर से जो भी पत्थर आप नेचुरली यूज कर रहे हैं ना, इसमें एग्रीगेट अल्कालीस है एंड जनरली अटैक नहीं करती इंडिया में. बट कोल्ड कंट्रीज का जो न्यूजीलैंड कैनेडा एक्सेट्रा कुछ कंट्रीज में जो भी पत्थर है उसके ऊपर है ये सिलिका या ये दिस अल्कालीस है अटैक करेगा. बट इंडिया में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं, बट ओनली 1 or 2 एरियाज में जो एग्रीगेट है उसी के ऊपर है ये सिलिका कंटेंट है ज्यादा रिएक्ट करती है.
दैट मीन्स एएसआर मतलब क्या है, अल्काली सिलिका रिएक्शन। द सीमेंट कंटेंट में जो भी अल्कालीस है, मतलब ये एग्रीगेट का जो रिएक्ट सिलिका में एक्ट करके मतलब ये पूरा मतलब डिसइंटीग्रेट करता है, उस फिनोमेना को एएसआर प्रॉब्लम बोलते हैं। नेक्स्ट सीव एनालिसिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दैट मीन्स ग्रेडेशन होना चाहिए, एग्रीगेट कैसे होना चाहिए, मतलब वेल ग्रेडेड होना चाहिए। वेल ग्रेडेड मतलब है, मतलब नाउ यू सी सारे साइजेस प्रेजेंट होना। सपोज इफ आई सी दी मतलब एग्रीगेट्स, दैट मीन्स फाइन एग्रीगेट के बारे में मैं बात करता हूँ। If I am talking with fine aggregate, now you see 10 mm say passing, 100% fine aggregate, it should be passed through the 100 mm. Next 4.75, that means after desired grading, kaise hona chahiye? Now you follow my cursor. Ego, jo bhi ego ye, this is the upper limit and this is the lower limit. Agar aapka sand hai, zone 1 sand hai, that means very coarser sand. Coarser sand matlab hai, bahut moti moti sand, matlab grain ka size hai, matlab moti moti dana rakhega. समझ में ना। सो अगर इसमें क्या है, अगर मोटी मोटी सैंड यूज किया है, आपको वाटर डिमांड है कम पड़ेगा। दैट मीन्स वाटर है कम पानी में, आपका कंक्रीट बन जाएगा। बट एक समस्या आ जाएगा, वो एक समस्या क्या आ जाएगा, दैट मीन्स अगर आपका जो ग्रेन साइज ज्यादा आ जाएगा आपका, दैट मीन्स गैप्स है फिल्ड विथ द सीमेंट पेस्ट, तब क्या है आपका स्केलेटन में ज्यादा पेस्ट, सीमेंट क्वांटिटी ज्यादा बढ़ेगा। दैट्स ऑल। दैट मीन्स स्पेसिफिक सर्फेस एरिया लेस रहेगा जोन वन सैंड में। दैट मीन्स दिस इज ए वेरी बिग साइज ग्रेन्स विल बी अवेलेबल इन द जोन वन। What about the zone 2 sand है, normally we will use, मतलब सब लोग prefer करेगा throughout the India or any zone 2 मतलब है the range देखो, ये जो upper line and नीचे line का बीच में रहना चाहिए, ना this much big नहीं है ना this much small नहीं है। So zone 2 sand है very good sand, that means generally normally हमारा India में और concrete के लिए zone 2 sand use करिए। That means too much बड़ा size भी नहीं होना चाहिए, too much मतलब वो बारीक साइज मतलब पतली साइज भी फाइन मतलब जैसा सैंड एंड मैदा जैसा नहीं भी होना चाहिए। सो दैट इफ यू गो टू द जोन 3 सैंड एंड जोन 4 सैंड, ये क्या है जस्ट लाइक मतलब वेरी फाइन डस्ट जैसा रहेगा। इफ यू गो टू द जोन 4 सैंड देखो, जोन 4 सैंड है और बारीक है, दैट मीन्स मतलब वेरी थिन सैंड है, फाइन ग्रेन। मान लीजिए सीशोर में देखो, मतलब समुद्र का बीच में देखो, सैंड है जस्ट ऑलमोस्ट टैल्कम पाउडर जैसा रहेगा। दैट मच सैंड है यू कांट यूज, मतलब अगर यूज किया तो क्या होगा, प्रॉब्लम क्या होगा, बिकॉज स्पेसिफिक सरफेस एरिया ऑफ द ग्रेन्स बढ़ जाएगा। जितना स्पेसिफिक सरफेस एरिया बढ़ेगा तो उतना पानी मांगेगा, अगर पानी ज्यादा यूज किया तो आपका स्ट्रेंथ बिगड़ जाएगा। समझ में आएगा ना। दैट्स व्हाई वी नेवर जनरली यूज दिस जोन 4 सैंड। दैट मीन जोन 4 सैंड मतलब ऑलमोस्ट है सी शोर में, जो बॉम्बे बीच एंड विशाखापट्टनम बीच में जो है ना सैंड है, दैट मच ऑफ फाइन सैंड है, आप मना कर दीजिए। आपका सैंड होना चाहिए जोन 2 सैंड। दैट मीन्स ये ग्रेडेशन कर्व्स है क्या देते हैं, मतलब क्या रिफ्लेक्ट करती है द ग्रेडेशन कर्व जनरली, व्हाट इज द मैक्सिमम परमिटेड ग्रेन साइज एंड व्हाट इज द लोएस्ट परमिटेड ग्रेन साइज, एस्पेशली 150 माइक्रॉन्स, 300 माइक्रॉन्स, 600 माइक्रॉन्स, 1.18, 2.36, मतलब आपका डिजायर्ड ग्रेडेशन कर्व है। डिजायर्ड मतलब क्या है, आप जो चाहता है, व्हाट एवर द ग्रेडेशन आप रिक्वायर्ड है, मतलब वो ग्रेडेशन कर्व है। अगर आपने सीवी सेट ऑफ सीव्स यूज करके सीविंग किया है, आपका कर्व है ऐसा मिनिमम, ये दोनों लाइंस का मिडिल से जाना चाहिए। मान लीजिए स्टूडेंट पूछता है सर अगर नहीं गया तो, अगर नहीं गया तो आप एडजस्ट करना पड़ेगा। दैट मीन्स आप है एनी वे यू हैव टू ब्रिंग योर कर्व इन बिटवीन दीज टू लाइंस, देन ओनली यू कैन से दैट इज ए जोन 2 सैंड एंड दैट सैंड कैन बी यूज्ड इन द कॉन्क्रीट। अगर नहीं आ रहा है तो आप एडजस्ट करना पड़ेगा जाब मिक्स फार्मूला। दैट मीन्स ट्रायल एंड एरर मेथड में आप है जाब मिक्स फार्मूला यूज करके, सॉल्वर आ गया, सॉल्वर सॉफ्टवेयर, वो सॉफ्टवेयर में दैट मीन्स टू टाइप्स ऑफ द मटेरियल एंड 3 or 4 कॉम्बिनेशन यूज करके आपका डिजायर्ड ग्रेडेशन कर्व है इसी के बीच में लाना चाहिए। हाँ ओके। Now these are the 4 sand curves available in the IS-383. Water, मतलब जो भी पानी मिक्स करोगे कॉन्क्रीट में, वो मिक्स का जो पानी है, मतलब कुछ भी पानी, मतलब जो भी ड्रेनेज पानी, जो भी समुद्र का पानी, जो भी मेटा पानी वगैरह, मतलब कुछ नहीं करोगे, दैट मीन्स जो भी पोटेबल वाटर है, म्यूनिसिपल वाटर है, उसका जो सॉलिड्स है ऑर्गेनिक सॉलिड्स 200 mg से ज्यादा नहीं होना चाहिए, इनऑर्गेनिक है 3000 से नहीं होना चाहिए, एंड क्लोराइड से 5000 mg पर लीटर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, सस्पेंडेड मैटर 2000 नहीं होना चाहिए, pH ऑलवेज शुड बी 6। This is the requirement given in the IS-456. आज ही IS-456 को ओपन करके देखिए, उसमें मिक्सिंग वाटर कॉन्क्रीट मिलाना ही है, मतलब कॉन्क्रीट में वाटर मिक्स करना ही है कॉन्क्रीट बनाने के लिए, कॉन्क्रीट का क्यूब मतलब तराई के लिए, मतलब कौन सा वाटर यूज करना चाहिए, दैट मीन्स म्यूनिसिपल पोर्टेबल वाटर, बट दैट वाटर में जो भी कंटेंट है इससे मैक्सिमम लिमिट, मतलब इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये लिमिट्स है आपको IS-456 का, मैंने अपलोड कर दिया, उसी में देख लीजिए। समझ में आ गया ना।
नेक्स्ट केमिकल एडमिक्चर, केमिकल अभी तक क्या आपने मिनरल एडमिक्चर देख लिया, मिनरल एडमिक्चर क्या क्या है, फ्लाई ऐश है, फ्लाई ऐश है, राइस हस्क ऐश है एंड फ्लाई ऐश है, सिलिका फ्यूम है, जीजीबीएस है एक्सेट्रा, मिनरल्स है, मिनरल एडमिक्चर्स है। नाउ केमिकल एडमिक्चर्स मतलब सुपर प्लास्टिसाइडर्स, इसका बारे में थोड़ा जानकारी ले लेते हैं। हाँ ओके, केमिकल एडमिक्चर्स का जो डिफिनेशन है यूनियन बीएएस कोड है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड कोड कोड है 9103, ये कोड है लिखा है मलिक सर ने लिखा है, दैट मीन्स आईएस 9103 गुरुजी आईएएस मलिक सर ने, मतलब दिस कोड इज ऑलरेडी ही इज द मेन मेंबर, ओके ना। सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द केमिकल एडमिक्चर, द पर्पस ऑफ द केमिकल एडमिक्चर इज to modify one or two properties of the concrete. What properties modify करेगा? ये तो workability properties modify करेगा, क्योंकि अगर आपने super plasticizer use नहीं किया, आपने कम पानी use कर रहा है, because कम पानी क्यों use कर रहा है, आपने जितना कम पानी use किया है उस strength है उतना बढ़ेगा, for that purpose आप है कम पानी में काम चला रहा है, मतलब actually 186 liters use करना चाहिए, आपने only 150 liters use कर रहा है, 30 मिलीलीटर पानी कम कर रहा है, फिर वो 30 लीटर का पानी कम किया तो वर्कबिलिटी के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा, फिर वर्कबिलिटी टेम्पररीली बढ़ाने के लिए देखो ये है, दैट मींस जस्ट लाइक स्टेरॉइड्स जैसा, मतलब ये सुपर प्लास्टिसाइजर काम करेगा, ये सुपर प्लास्टिसाइजर क्या करेगा, जस्ट मतलब जो सीमेंट सीमेंट ग्रेन का बीच में जो भी बच गया, मतलब वो जो मतलब छुप गया है जो सीमेंट पानी का बबुल, उसको रिलीज कर देगा, दैट इज द ब्यूटी ऑफ द सुपर प्लास्टिसाइजर। मान लीजिए सीमेंट एंड सीमेंट ग्रेन के बीच में फंस जाएगा, जो बूंद का पानी है ना, एक बूंद का छोटा बूंद का पानी कहाँ फंस जाएगा, सीमेंट ग्रेन से पूरा थ्रू आउट राउंड कर देती है, उसका बीच में एक छोटा बूंद का पानी मतलब छुप जाती है, वो जो छुप गया है, वो छुप गया जो पानी है ना, मतलब जो हिडन पानी है उसी को रिलीज कर देती है, कौन, ये सुपर प्लास्टिसाइजर, इसलिए मतलब वो वर्कबिलिटी मतलब बढ़ता जाएगा, सो दिस इज द ब्यूटी ऑफ द सुपर प्लास्टिसाइजर। हाँ ओके, थ्री डिस्टेंट एरा, दैट मीन्स ये सुपर प्लास्टिसाइजर्स का मतलब मतलब नाउएडेज है एडवांस्ड आ गया था, मतलब क्या क्या है, नाउ यू सी कॉमन टाइप्स ऑफ द सुपर प्लास्टिसाइजर्स है, दैट मीन्स एमएलएस, एमएसएफ एंड एनएसएफ, एपी एंड सीएई एंड पीसीई बेस्ड, नाउएडेज है दिस इज द लेटेस्ट पॉली कार्बोक्सिलिक एथर्स, मतलब एक्चुअली मेरा पीएचडी में यूज किया था पीसीई बेस्ड सुपर प्लास्टिसाइजर यूज किया, दैट मीन्स दीज आर वन बाय वन एडवांस्ड, नाउ पॉली क्राइलेट बीएसएफ कंपनी ने अभी पॉली क्राइलेट वाली बना रहा है, सो डे बाय डे है बिकॉज ऑफ द रिसर्च, मतलब मतलब ये डिफरेंट डिफरेंट ऑफ सुपर प्लास्टिसाइजर्स है, रिटार्डर्स है, एक्सेलरेटर्स है यूज कर रहा है, वीएमए दैट मींस वीएफए दैट मींस विस्कासिटी, वीएमए बोलते हैं विस्कासिटी मॉडिफाइंग एजेंट्स, ये सारे बना रहा है केमिकल कंपनीज, बट आप पहले बिफोर गोइंग टू यूज इन कॉन्क्रीट यू हैव टू टेस्ट द कंपैटिबिलिटी, कंपैटिबिलिटी मतलब क्या है, मतलब जो भी पर्टिकुलर सीमेंट है वो सुपर प्लास्टिसाइजर के पास साथ में बहुत बढ़िया काम करेगा, क्यों, मान ली हॉस्टल में देखो भाई, हॉस्टल में मान लीजिए दो बच्चे के बीच में बहुत गुड फ्रेंडशिप बनेगा, बट दो दूसरा बच्चों के साथ है वो बच्चे का फ्रेंडशिप नहीं बने, क्यों, मतलब इनका ट्यूनिंग उनका ट्यूनिंग है मैच होती है, मतलब दोनों का मन है सेम जैसा मतलब बिहेव करती है, सो दैट दोज टू बॉयज विल बिकम ए गुड फ्रेंड्स इन द हॉस्टल। हॉस्टल में एक कमरा में पांच लोग है भाई, वो पांच लोग में ओनली मधुसूदन एंड नितेश बादाम, दीज टू आर ओनली द गुड फ्रेंड्स, वाई अदर नॉट, that means other fellows is not behaving as a good friend because madhusudan ka jo bhi tendency hai mentality hai nitesh batam se mil jati kyunki ye bhi matlab bad habits hai that boy is also having the bad habits so that hai dono aapas mein 5 baje se matlab bahar ghumne ke liye chale jayega so that hai matlab jiska dono ka mutual understanding hai dono ka man hai matlab wo mixing ho jati hai then wo dono ka beech mein friendship hai best friendship rahega सिमिलर वे आपका जो भी सुपर प्लास्टिसाइजर है मतलब पर्टिकुलर सीमेंट के साथ, मान लीजिए आपका मार्केट में जेपी सीमेंट है, विष्णु सीमेंट है, केसीपी सीमेंट है ना, प्रिया सीमेंट है, सो मेनी सीमेंट्स है, मतलब पर्टिकुलरली मैंने ये पीसी बेस्ड मतलब एक मतलब पॉलीकार्बोक्सिलिक एथर्स है, मतलब मैं एक सुपर प्लास्टिसाइजर मंगवाया बिफोर गोइंग टू यूज इन कॉन्क्रीट, ये सुपर प्लास्टिसाइजर को मैं एक लेटर लेके मार्स कोन ऑपरेटर्स यूज करके मतलब वो मग्गा टाइप का रहते फनल जैसा उसमें डाल दूंगा जिसमें जल्दी निकल जाएगा वो छोटा स्लिट रहती है बॉटम में होल, मतलब जिससे जल्दी बाहर फ्लूडिटी आ रहेगा, दैट इज द बेस्ट कंपैटिबल सीमेंट। मान लीजिए पांच सीमेंट है मैं मार्केट में जाके भैया एक एक बोरी दे दो, मतलब फिर पहले एक काम करता हूँ मतलब एक एक बोरी में मतलब एक एक केजी लेके थोड़ा थोड़ा मतलब ये सुपर प्लास्टिसाइजर ऐड करके मैं फ्लूडिटी चेक कर लेता हूँ, जिसमें बहुत कम टाइम में फ्लूडिटी ज्यादा है मतलब वो सीमेंट को मैं अधिकतर क्वांटिटी में मैं मंगवाता हूँ। सपोज मैंने पूरा ये जेपी कॉलेज कंस्ट्रक्ट करना भाई, मतलब 1000 बोरी सीमेंट चाहिए, मैं एक काम करता हूँ कौन सा सीमेंट मंगवा दूं, वो सीमेंट मंगवाने के पहले मैं एक सुपर प्लास्टिसाइजर मंगवाता हूँ,
वो सुपर प्लास्टर के साथ है, मैं दो तीन सीमेंट है टेस्ट कर दूंगा, जो सीमेंट है मेरा सुपर प्लास्टर के साथ है बहुत बढ़िया काम करती है, कंपैटिबिलिटी है, फ्लुइडिटी बना देता है, वर्कबिलिटी बढ़ाती है, वही सीमेंट मैं लार्ज क्वांटिटी में मंगवाता हूँ। दैट मींस क्वेश्चन कैसे आती है, व्हाट आर द कॉमन टाइप्स ऑफ द सुपर प्लास्टराइजर्स, देन यू हैव टू राइट दिस स्लाइड। नेक्स्ट मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है दैट मींस induced electrical repulsion, changes in the morphology of the hydration products and dispersion, deflocculation and strategic hindrance. Now ये diagram देखो, मैं fast में जा रहा हूँ। Now you see, देखो जो भी ये पानी है ना, now मेरा cursor को follow करो, ये जो काली रंग है ना, ये काली रंग है ना, these are the ये cement grains है, ये cement grain का बीच में, now you see ये वाटर है, मतलब है बाहर है, सरफेस को पहुंचने के लिए कोशिश करते हैं। कब, द माइग्रेशन ऑफ द वाटर रिड्यूसिंग एजेंट टू द सरफेस ऑफ द वाटर, व्हेन यू आर एडिंग दिस सुपर प्लास्टराइजर इन द कंक्रीट, ये जो पानी क्या करेगा, हमेशा इट विल ट्राई टू गो टू द सरफेस ऑफ द कंक्रीट। मान लीजिए जो भी नीचे का जो बूंद का पानी है कंक्रीट में, मान लीजिए कंक्रीट में जो भी बॉटम मोस्ट वाटर आल्सो, इट ऑलवेज ट्राई टू बॉटम रीचेस टू द टॉप। दैट्स व्हाई द अवेलेबल वाटर, इवन दो आपने 150 लीटर ही डाला है, बट हर बूंद का पानी है ऊपर भागने के चक्कर में पड़ती है। ये क्यों भागती है? बिकॉज ऑफ एडिशन ऑफ दिस सुपर प्लास्टराइजर। अगर सुपर प्लास्टराइजर ऐड नहीं किया है, ये बूंद का पानी ऊपर नहीं आती है, ऊपर नहीं आया तो मतलब वो बूंद का पानी नीचे फंस जाएगा, सूखी सूखी मटीरियल रहेगा। दिस इज माइग्रेशन ऑफ द वाटर रिड्यूसिंग एजेंट्स टू द सर्फेस ऑफ वाटर। ये फिगर के साथ है, आप एक्सप्लेन करिए मैकेनिज्म। दैट मीन्स नाउ यू सी, मैंने बोल दिया effect of the surface active agent that means super plasticizers on the cement particle flake. मान लीजिए now ये figure में देखो, cement particle का जो flake है, जो ये के grain है, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये 8 grains है, क्या किया, जो ये बीच में जो पानी को बांध के रखा है, just like है, मतलब वो आप देखो, मतलब throughout 8 grains क्या किया था, एक बूंद ऑफ वाटर को, that means one drop of water को पकड़ के बैठा, ये पानी है बाहर आने नहीं दे रहा है। That means because of the flak बन गया, cement particle flak है, मतलब it is arrested the water drop। ये super plasticizer क्या करेगा, जैसा जैसा super plasticizer आ गया, जो भी इसको ये बांध दिया ना, इसको release कर देगा। That means inter particle repulsion, जैसा ये super plasticizer आके attack करके ये दोनों grains के बीच में, cement grain के बीच में, इसको ये inter particle repulsion start कर देगा। तब क्या करेगा, ये ग्रेन है दूर भागती है। नाउ पहले तो दोनों बगल बगल में ना चुपक के, नाउ देखो मतलब जैसा जैसा ये आ गया था, मतलब दोनों इंटर पार्टिकल रिपल्शन वजह से, बिकॉज ऑफ द एक्शन ऑफ द सुपर प्लास्टराइजर, ये दोनों पार्टिकल्स है दूर दूर भाग गए। जैसा ये पार्टिकल्स दूर दूर भाग गया, जो भी मिडिल में जो भी फंसा हुआ पानी है वो बाहर भागती है, वो जो भी पानी बाहर आ गया वो मिक्सिंग एक्शन में स्टार्टअप एक्टिव पार्ट ले लेगा। ये समझ में आ गया ना? That means जो भी पानी है, मतलब ये फ्लाक के अंदर बच गया है, पकड़ में आ गया था, इसको क्या करेगा, मतलब ये सुपर प्लास्टराइजर रिलीज कर देगा। जैसा जैसा ये बूंद का ड्रॉप क्या करेगा, वापस है आके मिक्सिंग पार्ट में, दैट मींस जो मिक्सर में, कंक्रीट मिक्सर में एक्टिव पार्ट ले लेगा। दैट मींस आपने 150 लीटर ही पानी डाला है, बट वो 150 लीटर पानी क्या करेगा, दैट मींस वंस अगेन, मतलब एक एक बूंद है, मतलब पहले मतलब पूरा वेट सरफेस कर देगा सीमेंट ग्रेन का, एग्रीगेट का, सैंड का, फिर इसके बाद जो भी बच गया है मिडिल में, दैट मींस पकड़ में बांधा हुआ है, वो वापस है, फिर वो आसपास आ जाएगा, फिर मिक्सिंग में एक्टिव कर देगा। दैट मींस दिस सरफेस एक्टिव एजेंट, मतलब है सुपर प्लास्टराइजर, व्हाट इट विल डू द इंटर रिपल्सिंग पार्टिकल्स एंड द वाटर ड्रॉपलेट विल कमिंग आउट फ्रॉम द फ्लाक ऑफ द सीमेंट पार्टिकल्स एंड वंस अगेन इट विल एक्ट एज ए मिक्सिंग वाटर में फिर एक्टिव पार्ट ले लेगा। सो दैट कम पानी में बहुत कॉन्क्रीट दिखती है, बहुत बिल्कुल वर्कबुल कॉन्क्रीट, जस्ट लाइक ए वाटर जैसा बाकी। ये कितने देर, ओनली आधा घंटा, वो आधा घंटा के अंदर है आपको पूरा पानी, मतलब फ्लुइडिटी बनेगा, वर्कबल कंक्रीट रहेगा। आप कहाँ डालना, फुटिंग में डालोगे, सीमेंट कॉलम में डालोगे, स्लैब में डालोगे, डाल दो। जैसा ये एक आधा घंटा हो गया, वो स्टेराइड का एक्शन खत्म हो जाएगा, खत्म हो गया तो फिर वापस बैठ जाता है। वंस मतलब कम पानी में आप कंक्रीट डाल गए, बहुत बेस्ट है, बिकॉज आप 186 लीटर में पानी से कंक्रीट बना के डाला तो आपका स्ट्रेंथ बिगड़ जाएगा। मैंने अभी 150 लीटर में पानी डाल देता हूँ, देन मैं स्टेराइड्स यूज करता हूँ। स्टेराइड्स मतलब है ये
ये सुपर प्लास्टिसाइजर यूज करता हूं. हां ओके. नाउ यू सी ये स्कीमेटिक मॉडल ऑफ द सीमेंट पेस्ट इन द फ्लॉक्युलेटेड लेफ्ट एंड डिस्पर्स्ड स्टेट. पहले क्या है इसको, नाउ यू सी ये डिस्पर्स्ड स्टेट में रहती है, डिस्पर्स्ड स्टेट में रहती है. जैसा सुपर प्लास्टिसाइजर यूज किया है देन देखो ये डिस्पर्स्ड स्टेट है, दैट मींस ये टूट जाएगी. नाउ ऐसा डिस्पर्शन में आ जाएगा. नाउ ये वाटर है रिलीज हो जाएगा. नाउ यू सी पहले पहले चेंज ऐसा बांध के रहती है, दैट मींस स्कीमेटिक मॉडल ऑफ द सीमेंट पेस्ट फ्लॉक्युलेटेड लेफ्ट एंड द डिस्पर्स्ड स्टेट ऑफ द राइट. ये राइट स्टेट में जो भी है मतलब वाटर है अंदर फंसा हुआ है, मतलब इस साइड आके ये ब्रेक एज है बॉन्ड एज है मतलब टूट जाएगा. ये काम करती है सुपर प्लास्टिसाइजर, सो दैट आपका वाटर है मिक्सिंग एक्शन में स्टार्ट कर देगा. नाउ यू सी effect of the dispersants on the particle size distribution in the cement. Cement and water and lignosulfate superplasticizer. Agar dry cement hai to now you see particle size finer hai, upar hai karu and cement plus water hai to niche hai. Now because of the action of the superplasticizer ye karu kaha gaya then upar beech mein pahunch gaya. Now you see that means this is the effect of the dispersants. Next iske baad hai adsorption mechanism. Adsorption mechanism mein the curve hai, that means जो टेम्पो दैट मीन्स ये जो टाइम है एंड एस एम एफ सीमेंटियस पार्टिकल है, दैट मीन्स सी टू एस वगैरह, दैट मीन्स कर्व इज शिफ्टेड टू द टॉप, दैट मीन्स सी थ्री ए एंड सी टू एस का जो कर्व है ऊपर सीमेंटो प्लस दैट मीन्स सीमेंटियस मटेरियल है ऊपर शिफ्ट करेगा. नेक्स्ट इसके बाद है दैट मीन्स क्लोरोमेट्रिक कर्व्स ऑफ द सी थ्री ए एंड हाइड्रेशन प्रोसेस इन द सुपर प्लास्टर. अगर सुपर प्लास्टर यूज किया है आपको दैट मीन्स ये दैट मीन्स जो एनर्जी है कैलोरीज पर ग्राम पर मिनट है दैट मीन्स 2% रिड्यूस भी हो जाएगा. नेक्स्ट रोल ऑफ द सीमेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, दैट मीन्स जो सीमेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है IS 9103, दिस इज द कोड ऑफ द सुपर प्लास्टिसाइजर. सुपर प्लास्टिसाइजर का कोड में द परफॉर्मेंस ऑफ द कंक्रीट मिक्सर इंक्लूडिंग द सुपर प्लास्टिसाइजर डिपेंडिंग अपॉन द बोथ एडमिक्सर्स एंड द सीमेंट प्रॉपर्टीज कंपैटिबिलिटी. मैं अभी तक है यस्टरडेज क्लास एंड टुडेज क्लास आई हैव टॉक्ड अबाउट द कंपैटिबिलिटी. कंपैटिबिलिटी में मतलब ये दोनों के ऊपर प्रॉपर्टीज है डिपेंड करेगा. नाउ देखो इफेक्ट ऑफ द पोज़लोन एडेड. नाउ आई एम टेलिंग यू वन थिंग, अगर आपने सुपर प्लास्टिसाइजर के साथ है अगर आपने फ्लाई ऐश और ये सिलिका फ्यूम यूज करोगे मतलब आपका पानी का डिमांड मोर दैट मींस वाटर डिमांड है बहुत ज्यादा मांगेगा. क्यों? दैट मींस सीमेंट फाइन रहती है और फ्लाई ऐश फाइन रहती है. ऑब्वियसली सीमेंट से फ्लाई ऐश है ज्यादा फाइन मटेरियल है एंड फ्लाई ऐश से भी सिलिका फ्यूम है और फाइन मटेरियल है. जितना फाइन मटेरियल रहेगा उतना स्पेसिफिक सरफेस एरिया ज्यादा बढ़ जाएगा. स्पेसिफिक सरफेस एरिया बढ़ गया आपका पानी का रिक्वायरमेंट है ज्यादा मांगेगा. दैट मींस ऑब्वियसली इट विल रिक्वायर मोर वाटर. दैट मींस द इफेक्ट ऑफ द पोज़लोना एडेड किया को आपका वाटर डिमांड है मोर रहेगा. अगर मोर पानी मांगेगा तो आप एक काम करोगे पानी ज्यादा डाल दिया तो प्रॉब्लम है स्ट्रेंथ में बिगड़ जाएगा. सो आप एक काम करोगे वाटर दैट मींस सुपर प्लास्टिसाइजर का क्वांटिटी 2 लीटर का जगह पे 4 लीटर फेंकना पड़ेगा. दिस इज द इफेक्ट ऑफ द सप्लाई. That means ये IS मतलब 91633 का जो definition दिया है that means what is meant by the super plasticizer मतलब ये आप पढ़ लो. That means different modes of action of the super plasticizer. Now you see with super plasticizer and without super plasticizer. अगर without super plasticizer है water content कहाँ पे है? Now you see 160 liters है. Now अगर super plasticizer add किया तो now you see फ्लो टेबल स्प्रेड है मतलब बढ़ गया ना. देखो ये फ्लो टेबल का जो स्प्रेड देखो 40 mm नहीं 42 mm हो गया. अगर मान लीजिए अगर मैंने विदाउट सुपर प्लास्टिसाइजर यूज किया तो मेरा फ्लो टेबल करो देखो मेरा कर्सर फॉलो करो कितने हैं. अगर फ्लो टेबल करो है वो ओनली 32 cm है. नाउ यू सी इफ द यूजेज ऑफ द SP द कर्व इज शिफ्टेड टू द टॉप. The curve is shifted to the top. ये कर्व है सही से एक्सप्लेन करो. मैं क्वेश्चन ऐसा पूछता हूँ एक्सप्लेन विथ द कर्व एक्शन दैट विथ द हेल्प ऑफ ए वेरी नीट कर्व एक्सप्लेन द वाटर कंटेंट वर्सेस द फ्लो टेबल स्प्रेड. दैट मीन्स इट गो नाउ यू सी विदाउट यूसेज ऑफ द कर्व है इट गो नीचे है इट ये कर्व है द कर्व बिटवीन द वाटर कंटेंट एंड जो वर्कबिलिटी वर्कबिलिटी मेजर्ड विथ द हेल्प ऑफ द फ्लो टेबल. फ्लो टेबल मतलब है गोल गोल जैसा रहती है. नाउ वो फ्लो टेबल टेस्ट में अगर पानी है मैंने यूज करता हूँ 160 liters. फॉर एग्जाम्पल नाउ यू सी मेरा कर्सर फॉलो करो दैट मीन्स ये 160 लीटर में मेरे को करो मतलब फ्लो टेबल है मतलब कितने वैल्यू आता बेटा दैट मीन्स लगभग लगभग ओनली 31 cm वर्कबिलिटी मिल जाएगा. सॉरी नाउ अगर मैंने सेम वाटर कंटेंट में अगर मैं एक आध 2 लीटर है मतलब SP डाल दिया विथ SP डाल दिया तो क्या हो गया. नाउ ये सेम 160 लीटर में मतलब 2 लीटर मतलब सुपर प्लास्टिसाइजर डालने में मेरा जो मतलब सुपर ये दिस फ्लूइडिटी है 42 cm बढ़ गया. नाउ यू सी मैं दूसरा वैल्यू ले लेता हूँ दैट मीन्स 200 लीटर्स के पास देख रहा हूँ
ये 200 के पास है विदाउट सुपर प्लास्टिसाइजर, मेरे को स्प्रेड कितने हैं 40 सेंटीमीटर। सेम 200 लीटर पानी विथ 2 लीटर ऑफ दी सुपर प्लास्टिसाइजर में मेरे को कितने फ्लूडिटी बनेगा, दैट मीन्स नाउ यू सी 55, दैट मीन्स 55 सेंटीमीटर डायमीटर है, मतलब फ्लूइड दैट मीन्स कॉन्क्रीट बाकती है, मतलब फ्लो टेबल में क्या करेगा, दैट मीन्स एक टेबल है नीचे एक मोटर लगी रहती है, मतलब वाइब्रेट करो, वाइब्रेट करने के बाद क्या है कॉन्क्रीट है ना एक सर्कुलर वे में बाकती है थ्रू आउट है ऑल दी साइड से दो फ्लो रहेगा, दैट इज कॉल्ड द फ्लो टेबल, दैट मीन्स सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कॉन्क्रीट में अगर आप फ्लो टेबल से टेस्ट करो, अगर आपका कॉम्पैक्ट मतलब जो स्लंप वैल्यू है वेरी लेस स्लंप वैल्यू है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करोगे, आपने कॉम्पैक्शन फैक्टर यूज करोगे, कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट है ना, मतलब वो तीन वन बाय वन तीन रहती है ना, मतलब ऊपर है कोन जैसा रहती है, आखिर में सिलेंडर जैसा रहती है, समझ में आ ना, वो टेस्ट यूज करोगे, अगर मीडियम स्लंप आई तो मीडियम स्लंप आई तो स्लंप कोन एपरेटस यूज करोगे, अगर वेरी हाई स्लंप आई तो हाई स्लंप मतलब है बहुत दौड़ती है कॉन्क्रीट, मतलब भागती है, दैट मीन्स एट दैट टाइम आप है मतलब ये स्लंप कोन एंड ये कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट यूज मत करना, आप है फ्लो टेबल टेस्ट करना पड़ेगा, सो दैट है मतलब ये फ्लूडिटी नापने के लिए, दैट मीन्स वर्कबिलिटी नापने के लिए। नेक्स्ट कंपैटिबिलिटी में बहुत बार बता दिया, पर्टिकुलर सीमेंट के साथ है पर्टिकुलर सुपर प्लास्टिसाइजर है बढ़िया फ्लूडिटी देती है, वो कंपैटिबिलिटी दैट मींस एडिशन ऑफ द सुपर प्लास्टिसाइजर फ्रेश कंक्रीट में समटाइम्स लीड टू स्ट्रांग रिटार्डेशन एक्सेसिव ऑफ द एंट्राइनमेंट ऑफ द लार्ज एयर बबल्स, कभी कभी है ना ये अनकंपैटिबिलिटी, अनकंपैटिबिलिटी मतलब क्या है, जो भी पेंसिल इंजेक्शन है मान लीजिए आपको सूट नहीं करती है, डॉक्टर साहब ने आपको पेंसिल इंजेक्शन घुसा दिया, तब क्या होगा आपको उल्टी हो जाएगा, रैशेस आ जाएगा, आपको तुरंत है बुखार चढ़ेगा, दैट मींस कुछ लोग को पेंसिल इंजेक्शन है सूट करती है, कुछ लोग को सूट नहीं करती है, तब ये दैट मींस ये रिएक्शन है नेगेटिव इफेक्ट है। देखो अगर इनकम्पैटिबिलिटी, इनकम्पैटिबिलिटी मतलब क्या है, जो भी आपका सीमेंट एंड सुपर प्लास्टिसाइजर है दोनों अच्छा कंपैटिबल नहीं है, अच्छा फ्रेंडशिप नहीं है दोनों के बीच में, दोस्ती नहीं है, एट दैट टाइम है आप किस लिए ऐड किया, सुपर प्लास्टिसाइजर है पानी का क्वांटिटी रिड्यूस करने द फ्लूडिटी बढ़ाने के लिए यूज किया, बट ये फ्लूडिटी नहीं बढ़ा रहा है, उल्टा उल्टा कर रहा है, दैट मीन्स लो फ्लूडिफिकेशन इफेक्ट, नाउ देखो और सूख गया, एंड रैपिड स्लंप लॉस एंड एक्सेसिव सेग्रीगेशन, एक्सेसिव ब्लीडिंग एंड स्ट्रांग रिटार्डेशन एक्सेसिव ऑफ द एयर एंट्रेनमेंट वाटर बबल्स, दैट मीन्स दीज आर रिएक्शंस। मान लीजिए भाई कुछ लोग को जो गोली है ना पैरासिटामॉल गोली खाया तो तुरंत उल्टी हो जाती है, अगर मैं खाया ना मतलब मेरे को उल्टी हो जाए, क्यों, दैट पर्टिकुलर दवाई है मेरे को सूट नहीं करती है। सिमिलर वे जो भी सुपर प्लास्टिसाइजर है पर्टिकुलर विष्णु सीमेंट के साथ है मतलब वो काम नहीं करती, काम नहीं के करने के अलावा और नुकसान कर देती, क्या क्या नुकसान करती है, द इनकम्पैटिबिलिटी प्रॉब्लम्स आर यूजुअली रैपिड स्टिफनेस, स्टिफनेस मतलब है सूखी सूखी, दैट मीन्स ड्राई मटेरियल बन जाएगा, एंड फ्लूडिफिकेशन है कम हो जाएगा, रैपिड स्लंप लॉस, लॉस है मतलब स्लंप है 50 mm में थोड़ी देर के बाद 40 हो जाएगा, 40 थोड़ी देर के बाद 30 mm, जल्दी जल्दी मतलब सूखी मटेरियल बन जाएगा, सैग्रीगेशन हो जाएगा, मटेरियल से सेपरेट हो जाएगा, एग्रीगेट एक तरफ भागेगा मतलब सैंड अलग भागेगा, पानी अलग साइड हो जाएगा, दिस इज कॉल्ड सैग्रीगेशन। ब्लीडिंग मतलब क्या है, जितना भी वाटर कंटेंट है पूरा पूरा टॉप सरफेस में पहुंच जाती है, ये दोनों मतलब इनकम्पैटिबिलिटी प्रॉब्लम्स है। नेक्स्ट properties of concrete, we will go for the test 2 ke liye properties of concrete, matlab test 2 ke liye padhenge. Now T1 examination ke liye aap hai up to aggregate properties, sand properties, water properties and the cement chemistry of the cement, cement ka production and types of cement etc. MS Shetty textbook mein aggregate chapter tak padhna hai, concrete ka jo workability, strength, durability wagaira test 2 ke liye padhna hai, samajh mein aa gaya na, the question paper hai thoda difficult type ka rahega, that means because आप है मतलब वो PhD स्टूडेंट्स है, सो मेरा उम्मीद है आपसे थोड़ा ज्यादा रहेगा, BTech से थोड़ा स्टैंडर्ड पेपर रहेगा, ऑल आर ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं है, मतलब दो है डिस्क्रिप्टिव टाइप रहेगा, 2 questions 5-5 number का, एंड उसको आप है अपलोड करना पड़ेगा, दैट मीन्स फाइल में अपलोड करो, मतलब दोनों तरीका से नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव टाइप है ABCD में आप करो, द टाइम इज 1 hour है ना, 1 hour मैं फिर से आज गांधी सर से पूछ के मतलब मंडे को कंडक्ट करना और ट्यूजडे को कंडक्ट करना मैं टेलीग्राम ऐप में बता देता हूँ, टेलीग्राम ऐप में आप है एक्टिव रहिएगा, दैट मीन्स टेलीग्राम ऐप में मैक्सिमम आपका जो भी मतलब जो मेरा